ବର୍ତ୍ତମାନର ବଡ଼ ଖବର ପାଣିପାଗକୁ ନେଇ ବଡ଼ ସୂଚନା ନୂଆ ଅପଡେଟ୍। ତେବେ ଆଗକୁ ରାଜ୍ୟର ସର୍ବନିମ୍ନ ତାପମାତ୍ରା 2ରୁ 3 ଡିଗ୍ରୀ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବୃଦ୍ଧି ପାଇବା ସମ୍ଭାବନା। ଏପଟେ ଭୟଙ୍କର ତୁଷାରପାତ ନେଲା 30 ଜୀବନ। ଜାଣିବା ଡିଟେଲ୍ସ ଇନଫର୍ମେସନ୍। ତା ପୂର୍ବରୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ। ଯଦି ପାରୁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ସାଙ୍ଗସାଥୀମାନଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସେୟାର କରିନିଅନ୍ତୁ। जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखिता तेज माड़ी आसूची भयंकर तुषारपात। एवं आगक राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 2ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबा संभावना। राज्यर अभ्यंतरण और पश्चिम ओडिशार किछि अंचल में थंडार प्रकोप बहुमात्रा जारी रही है। उपकूल ओडिशा रे रातिर तापमात्रा बढ़ी। आसंता काली सकाळु राजधानी एवं यार आखपाख अंचल में घन कुहुड़ी रहिबो। दिन सर्वोच्च तापमात्रा 32 डिग्री और सर्वनिम्न रातिर तापमात्रा 14 डिग्री मध्य रहिबो। सेपरि आसंता काली बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा कटक जगतसिंहपुर अनुगुल ढेंकानाल कलाहांडी कंधमाल सुंदरगढ़ खोर्धा और पुरी जिलार किछि अंचल में घन कुहुड़ी दृश्यमान होबार संभावना रही है। तेज आगक राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा 2ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबार संभावना रही बेले आज शीत आहरी कमिज बोली पूर्वानुमान करिछि भुवनेश्वर स्थित पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। सेबड़े घन कुहुड़ी गाड़ी चालकों को सतर्क सूचना जारी कर गाड़ी चालना यह समय सतर्कता सहित अवलंबन करने कहुई। एपटे भयंकर तुषारपात नेउछि जीवन। अमेरिका बर्तमान एक भयंकर तुषारपातर सम्मुखीन होउछि जहाँ लक्ष लक्ष अमेरिकन को ठंडा एवं बिना विद्युत रे आउ एक राति बिताइबाकू बाध्य करुछे। तेज आज तुषारपात देशर उत्तर पूर्व भाग में अधिक तुषारपात आनिछे जेतेबेले दक्षिणर किछि अंश बरफ रे आच्छादित होइछे। एही समय ठंडा जोगु अति कम 30 जनक मृत्यु होइथवा देखिବାକୁ मिलिछि। आर्कानसासरू न्यू इंग्लैंड पर्यंत 2100 किलोमीटर अंचल में एक फुट्रु अधिक तुषारपात जोगु यातायात ठप हो जाइए। तेज आज दिन विमान चलाचल बातिल कर स्कूल गुड़िक बड़ धरणर बंद कर जातीय पाणीपाग सेवा NSW अनुजाई पिट्सबर्गर उत्तर में 20 इंच पर्यंत तुषारपात होता। तेबे गतकाली राति मंगलवार पर्यंत तापमात्रा -31 डिग्री सेल्सियस को ह्रास पाई। न्यूयॉर्क सहर में सेंट्रल पार्क रे 11 इंच तुषारपात रेकर्ड कर जहाँ किसी वर्ष मध्य सर्वाधिक तुषार झड़ प्रबल ठंडा आणुचे। मध्य पश्चिम दक्षिण एवं उत्तर पूर्व में तापमात्रा शून्य स्तर को खसी जाइए। निम्न 48 राज्य में हाराहारी सर्वनिम्न तापमात्रा -12.3 डिग्री सेल्सियस को ह्रास पाइबार आशा कर पूर्वतन जातीय समुद्र एवं वायुमंडलीय प्रशासन वैज्ञानिक रियान माउ कहते फ्लोरिडारे रेकर्ड गरम जातीय हाराहारी को आहरी ह्रास पाइबारु बाधा देउछि। फाइटवेयर.com अनुजाई गतकाली सारा देश में 8000 रु अधिक विमान प्रभावित होता। विमान चलाचल संस्था सीरियम अनुजाई रविवार 45% अमेरिकार विमान बातिल कर जाइथिला।